हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आर.एस. चौरसिया एक नए वीडियो के साथ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें सभी तरह का वीडियो देखने के लिए, और बेल आइकन का जो घंटी दिख रहा है उसे भी प्रेस कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या कुछ है आज के इस वीडियो में, चलिए स्टार्ट करते हैं, आइए। हेलो फ्रेंड्स, एक सीलिंग फैन जो वैसे तो चलने को चल रहा है, लेकिन किस कंडीशन में चल रहा है ये देखिए। ऐसा लग रहा है जैसे आटा चक्की चल रहा है। इसका आवाज इतना कहां से है ये देखेंगे इस वीडियो में। और इसे ठीक करेंगे, देखना होगा कि वायरिंग से है, रोटर से है या कहां से है। तो चलिए इसे ओपन करेंगे। कोई पेच अगर नहीं खुले तो उसको आप पिलास के सहायता से थोड़ा सा इसे लूज कर लें ऐसे, तो फिर आसानी से खुल जाएगा ऐसे। और ये देखिए बहुत ही आसानी से निकल गया ये बाहर। तो इसका ये जो रोटर है स्टेटर, देखिए इसमें कहीं से भी कोई दाग ही नहीं है, यानी बिल्कुल ये फंस नहीं रहा है, बिल्कुल भी कहीं से नहीं, बिल्कुल साफ सुथरा है। और ये भी तो इसमें जो आवाज करने का इसका कारण है कि ऊपर का वायरिंग से हाथ से घुमाने में इतना आवाज है। और ये नीचे का जो वायरिंग है, नीचे का वायरिंग का भी देख सकते हैं आप, इसका जो ग्रीस है वो सब बाहर हो चुका है। तो दोनों वायरिंग से इसका आवाज है, और इसका वायरिंग चेंज करने से ये ठीक हो जाएगा, क्योंकि रोटर बिल्कुल साफ सुथरा है। तो वायरिंग इसका हम चेंज कर लेंगे। तो ये हमने नया वायरिंग लगा लिया इसमें। और वायरिंग ओपन करने का तरीका तो आपको पता ही होगा, नहीं है तो इसके लिए वीडियो बना हुआ आप देख सकते हैं। तो चलिए इसके बाद इसका ऊपर वाला भी हमने चेंज कर दिया है, और इसके बाद इसको फिटिंग करके चलाकर दिखाएंगे अब आवाज आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो चलिए अब इसे हम देखते हैं चलाकर। इसमें लाइन देते हैं और देखते हैं अब इसके में आवाज है या बंद हो गया। ये प्लग हमने लगाया, अरे वाह फर्स्ट क्लास। ये पहले ऐसा लग रहा था कि आटा चक्की चल रहा है मशीन, और अब ऐसा लग रहा है कि ये एसी चल रहा है, जिसमें कोई आवाज़ नहीं, पता ही नहीं चल रहा है कि फैन चल रहा है या नहीं चल रहा है। ये जरा सा भी आवाज़ इसमें नहीं है। तो इस तरह का सेम फॉल्ट अगर आपके फ़ैन में है तो इस वीडियो को देखकर आप बहुत ही इजी आप ठीक कर सकते हैं फ़ैन को अपने। और ज़रा सा भी आवाज़ नहीं है अब इसमें। फर्स्ट क्लास। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। तो इस तरह का फॉल्ट है तो इसे आपको आप आसानी से ठीक कर सकते हैं खुद से। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।